الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الأمين وقائد المجاهدين وعلى آله وصحبه أجمعين والعاقبة للمتقين فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا لنريه صدق الله العظيم قابل احترام ذمہ داران جماعت اسلامی ہند اور معزز سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج منڈے اسلامک کلاسز کی جانب سے مجھے جس عنوان پر اظہار خیال کرنے کی دعوت دی گئی یہ ٹاپک گزشتہ دو چار دن سے پوری دنیا کا ایک برننگ ٹاپک بن چکا ہے ہم نے دیکھا کہ گزشتہ جمعہ کو اسرائیل کی جانب سے جس قسم کا ٹیررزم ہوا اور جس قسم کی وحشیانہ کارروائیاں ہوئی اس پر ہم سب کے دل بہت ہی غم زدہ ہیں ایک ایسے وقت جب کہ پوری دنیا میں مسلمان رمضان کے روزے رکھ رہے ہیں اور مختلف عبادات میں مصروف ہیں ایسے وقت مسجد اقصی میں گھس کر نہتے فلسطینیوں پر حملے کرنا اور 200 سے زائد فلسطینیوں کو انجرڈ کر دینا میں سمجھتا ہوں کہ آج کے دور کی یہ سب سے بڑی دہشت گردی ہے لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ دنیا کا انٹرنیشنل میڈیا جو ہر چھوٹے بڑے واقعے پر مسلمانوں کو جوڑ دیتا ہے ٹیررزم سے لیکن آج یہودیوں کے اس ٹیررزم پر اور ان کے ان ناپاک عزائم پر پورا میڈیا خاموش ہے بلکہ اس کو غلط انداز سے پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے بعض پرنٹ اور الیکٹرانک میڈیا میں یہ بات آئی کہ فلسطینیوں نے پتھر پھینکے جس کی بنیاد پر اسرائیلی فوج نے اور اسرائیلی پولیس نے وہاں گھس کر ان پر حملہ کر دیا یہ بات آج کی نہیں جب کبھی بھی اس قسم کا وہاں پر دہشت گردانہ حملہ اسرائیل کی جانب سے ہوتا ہے تو اسی بات کو دہرایا جاتا ہے کہ فلسطینیوں نے اسرائیل کے کسی شہری پر حملہ کیا یا پولیس پر حملہ کیا جس کے نتیجے میں اسرائیلی فوج کو یہ اقدام کرنا پڑا ہم کو یہ دیکھنا ہے کہ یہ جو صورتحال اس وقت پورے فلسطین میں ہمارے سامنے آ رہی ہے اور جس کے ذریعے زونسٹ فورسز صہیونی طاقتیں اپنے عزائم کو پورا کرنے میں لگی ہوئی ہے اس کا کس طریقے سے ہم مقابلہ کر سکتے ہیں میں سب سے پہلے یہ وضاحت کر دوں کہ ابھی میں ایک ٹی وی ڈسکشن میں تھا وہاں بھی یہ بات آئی کہ فلسطینی بڑی جد و جہد کر رہے ہیں اور ہم ان کے حق میں دعائیں کریں یقیناً دعا کرنا چاہیے اور دعائیں بہت سی بلاؤں کو ٹال دیتی ہے اور بہت سی کامیابیوں کا مجدہ بھی سناتی ہے لیکن دعاؤں سے آگے بڑھ کے اقدام کی بھی ضرورت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ حسنہ کو اگر ہم دیکھیں گے تو ہمارے سامنے اسی رمضان کے اندر معرکہ بدر ہوا جس کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم 313 مجاہدین کو لے کر 1000 کے لشکر سے مقابلہ کرنے کے نکلے پھر اللہ کی مدد آئی اور اللہ تعالیٰ نے 1000 کے لشکر جرار پر 313 مجاہدین کو کامیابی عطا کی یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ اگر امت مسلمہ اپنے اندر ایمان کی اس حرارت کو پیدا کر لے اور اپنے اندر وہ جذبہ شہادت کو اجاگر کر لے تو پھر اسرائیل کو شکست دینا اور فلسطینیوں کی کامیابی کا ہونا کوئی غیر معمولی بات نہیں ہوگی لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ایک طرف اسرائیلی اور ان کے جتنے چاہنے والے ہیں ان کی گنڈا گردی ان کا ٹیررزم اور ان کی دہشت گردی اپنی انتہا پر ہے اور دوسری طرف مسلم حکمران جن کو اللہ نے بہت کچھ دیا ہے اس کے باوجود وہ اس ہیومن رائٹس کے وائلیشن کو روکنے میں ناکام ہو گئے ہیں بات یہاں پر عقیدے کی بھی نہ کی جائے بات یہاں پر کس کی زمین ہے اس کی بات بھی نہ کی جائے لیکن کم از کم
द प्रोटेक्शन ऑफ ह्यूमन राइट्स की अगर बात है तो उसको तो कम से कम आज की दुनिया में तस्लीम कराने की जरूरत है। ये कौन सा कानून है कि जहां पर नहते इंसानों पर इस तरीके से हमला करके उनको जख्मी कर दिया जाए। अर्ज फलस्तीन से जहां तक मुसलमानों का मामला है और मस्जिद अक्सा से जो ताल्लुक है, मैं उसकी वजाहत इस तरह करना चाहता हूं कि मस्जिद अक्सा मुसलमान आलम का क़िबले अव्वल है और जिसके बारे में हमारे लिए ये कहा गया कि उसकी बाजियाबी करना, उसको बाजियाफ्त करना, उसको फिर से हासिल करना, ये हमारी ईमानी जिम्मेदारी है, ये हमारी दीनी जिम्मेदारी है, ये हमारा मिल्ली फ़र्ज़ है कि हम क़िबले अव्वल की बाजियाबी के लिए लड़ें। क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तीन जगह जो मुक़द्दस हैं, एक मस्जिद हराम और फिर मस्जिद नबवी और उसके साथ साथ आप जानते हैं कि बैत मस्जिद अक्सा, ये वो मुतबर्रिक मकामात हैं जिसकी हुरमत अगर पामाल होती है तो मुसलमान इस पर खामोश नहीं बैठ सकता है। अगर मैं थोड़ा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड आपके सामने रखूं तो आपको समझ में आ जाएगा कि गुज़श्ता जुमा से लेकर आज तक वहाँ जो भी टेररिज्म के वाक़यात हो रहे हैं, ये कोई जो है ना ऑल ऑफ ए सडन कोई इंसिडेंट नहीं है, बल्कि इसके पीछे एक बहुत बड़ी साजिश काम करती रही है। कभी भी वहाँ पर अमन को अगर ख़राब कर देना है और दहशत फैलाना है तो इसराइल इस किस्म की कारस्तानियाँ करता रहा है। सबसे पहले हम देखेंगे कि 1929 में 21 अगस्त को मस्जिद अक्सा में आग लगने का वाक़या हुआ। क्या ये आग यूं ही लग गई अपने तौर पर या फिर कोई शॉर्ट सर्किट का नतीजा था? लेकिन बाद में मालूम हुआ कि ये एक साजिश थी जिसके ज़रिए से मस्जिद अक्सा पर कब्ज़ा करने की कोशिश की गई। फिर उसी तरीके से अभी 2007 में फरवरी में आप देखते हैं कि मस्जिद अक्सा के अतराफ में खुदवाई की गई और उस पर कब्ज़ा करने की कोशिश की गई, और आज जो कुछ भी हो रहा है ये दरअसल उसी सिलसिले की कड़ी है। ये सब कारस्तानियाँ और ये सब जो कुछ भी हो रहा है वहाँ पर, इसके पीछे इनके मज़ाइम क्या हैं, पहले हम उस पर गुफ्तगू करेंगे तो आपके सामने बड़ी वजाहत से बात आ जाएगी कि व्हाट इज़ द ऑब्जेक्टिव ऑफ इसराइल। सबसे पहले आप देखते हैं कि उनका जो गोल है, तीन उन्होंने अपने मकासिद रखे हैं। हम ये समझ रहे हैं कि इसराइल का जो जोग्राफिकल इस वक्त बाउंड्रीज हैं, बस उसी पर वो जो है सो अपना जो है ना रजामंद हो जाएंगे और उसी पर अपनी हुक्मरानी कायम करेंगे, ऐसा नहीं है, बल्कि उनके अजायम हैं। पहला ये कि द एस्टैब्लिशमेंट ऑफ ग्रेटर इसराइल, कि वो चाहते हैं कि अजीम तर इसराइल कायम किया जाए, और वो अजीम तर इसराइल, वो ग्रेटर इसराइल क्या है, उसके अंदर पूरा आलम इस्लाम है, उसके अंदर मक्के मुअज्जमा भी है, उसके अंदर मदीने मुनव्वरा भी है। तो इसराइल ये चाहता है कि ये सारा जो मुसलमानों का इलाका है उस पर वो अपना कब्जा कायम करना चाहता है। दूसरा उसका मकसद ये है कि मुसलमानों का फलस्तीन से सफाया कर दिया जाए, जो कुछ भी इस वक्त फलस्तीनी वहाँ पर आबाद हैं। और गुज़िश्ता आप देख रहे हैं कि 1917 से जो रेजिस्टेंस का माहौल चल रहा है, जब जो है डिक्लेरेशन ऑफ बेलफोर हुआ और उसके बाद वहाँ पर इसराइल की कदम वहाँ पर जमा दिए गए, उस वक्त से मुसलमान वहाँ पर अपनी ज़मीन की हिफाजत के लड़ रहे हैं और मस्जिद अक्सा के लिए अपनी जानों को लड़ा रहे हैं। आज इसराइल ये चाहता है कि वहाँ से वहाँ पर फलस्तीनियों का खात्मा कर दिया जाए। और तीसरा उनका मकसद, जो बहुत बड़ा मकसद है और इसके लिए मैं समझता हूँ कि इनडायरेक्टली दुनिया के पूरी वो इस्लाम दुश्मन ताकतें उसका साथ दे रही है, वो तीसरा मकसद बड़ा अहम है, वो ये है कि दुनिया पर यहूदियों की हुक्मरानी कायम कर दी जाए, कि पूरी दुनिया पे उनका रोल हो जाए। आप देख रहे हैं कि मीडिया आज उनके हाथ में आ चुका है, इकोनॉमी उनके हाथ में आ चुकी है, दीगर ज़राए उनके पास आ चुके हैं। तो इस तरीके से ये तीन उनके अपने जो है ना गोल हैं, ये उनके मकासिद हैं, और उसी मकासिद को सामने रखकर आज इसराइल ये सारी हरकतें कर रहा है। आज भी इसराइल की पार्लियामेंट के अंदर जो अल्फाज लिखे हुए नजर आते हैं, उसके यानी मेन गेट पर समझे ना आप, उसके मेन दीवार पर, वो ये है, ऐ इसराइल तेरी सरहदें नील से फरात तक हैं। अब आप जानते हैं कि नील जो इजिप्ट में है, जो मिस्र में है, वहां से लेकर एक बड़े इलाके को फतेह करना वो चाहते हैं। तो ये कोई ऐसी बात नहीं है कि एक छोटे से इलाके के अंदर उनको अगर दे दिया जाए तो वो उस पर मुतमईन होकर बैठ जाएंगे, बल्कि वो ये चाहते हैं कि जहां जहां मुसलमान इस वक्त हैं उन सब को सफ़े हस्ती से मिटा दिया जाए, इस्लाम का कला खुमा कर दिया जाए और वहां पर अपनी हुक्मरानी को कायम किया जाए। एक अहम तरीन बात यह है कि फलस्तीनियों और इसराइल के में
आखिर कसूर किसका है, कौन जो है ना इस पर काजिब है। अगर आप पूरी हिस्ट्री को खंगाल लेंगे तो आपके सामने ये बात आती है कि हमेशा फलस्तीन में मुसलमान आबाद रहे हैं। ऐसा नहीं है कि 100-200 साल पहले, 400-500 साल पहले वहां पर आए, बल्कि शुरू दिन से फलस्तीन फलस्तीनियों का रहा है। वहां पर यहूदियों का कभी कोई दौर दौरा नहीं था। ये तो आप जानते हैं कि बहुत बाद में, जबकि ये कौम भटक रही थी और दुनिया की कोई कौम और दुनिया का कोई मुल्क उनको अपने पास बसने की इजाजत नहीं दे रहा था। तकरीबन 13 सेंचुरी तक, ये हिस्ट्री बता रहा मैं आपको, कि 13 सेंचुरी तक यहूदी इधर उधर भटकते रहे हैं, उनको कहीं पर भी जो है ना जाए करार नहीं मिल सका। और उस वक्त आप जानते हैं कि जैसा कि मैंने कहा, एक साजिश रचाई गई और 1901 में आप देखते हैं कि सुल्तान अब्दुल हमीद को बाजाब्ता वहां के एक ज़ायनिस्ट लीडर ने खत लिखा और कहा कि अगर आप हमको यहूदियों को बसने देंगे फलस्तीन में, तो हम आपके जो भी कर्जे हैं, जो भी हमने आपको एड दी है, वो आपको माफ कर देंगे। लेकिन सुल्तान अब्दुल हमीद ने उस वक्त जो कहा, वो हिस्ट्री में बहुत ही सुनहरे अल्फाज से लिखा गया है कि सुल्तान अब्दुल हमीद ने कहा कि जब तक मैं जिंदा हूं और जब तक तुर्की सल्तनत मौजूद है, उस वक्त तक फलस्तीनियों फलस्तीन यहूदियों के हवाले नहीं किया जाएगा। ये बात आप जानते हैं कि 1901 में सुल्तान अब्दुल हमीद ने कही। जब ये बात आ गई और लोगों ने ये समझा, यहूदियों ने और उनके साथ देने वालों ने, कि फलस्तीन पर कब्जा नहीं किया जा सकता है, चुनाचे एक फ्री मेसन मूवमेंट शुरू हुआ और ये फ्री मेसन मूवमेंट के जरिए उन्होंने वहां पर दुनिया में ये बावर कराने की कोशिश की कि किसी तरीके से यहूदियों का कब्जा वहां पर हो जाए और फलस्तीनियों की को वहां से खाली कराया जाए। इसके लिए मुख्तलिफ किस्म के हथकंडे इस्तेमाल किए गए और बिलाखिर 1917 के अंदर, जिसका मैंने अभी तस्करा किया, डिक्लेरेशन ऑफ बेलफोर हुआ, जिसको उर्दू में ऐलान बेलफोर कहते हैं। इस डिक्लेरेशन के जरिए, इस एग्रीमेंट के जरिए अंग्रेजों ने एक चाल चली और अरबों को यकीन दिलाया कि हम अरबों के साथ हैं और यहाँ पर अगर इसराइल यहूदी अगर यहाँ पर किसी किस्म की आइंदा और किसी किस्म का आपके साथ कोई झगड़ा करेंगे, हम आपका साथ देंगे। और इस माहदे के जरिए वहां पर यहूदियों को लाकर बसाया गया और वही दिन था, दरअसल ये कहा जा सकता है कि ये इसराइल का और फलस्तीन का तनाजा शुरू हुआ। और अफसोस की बात यह है कि जो डिक्लेरेशन ऑफ बेलफोर हुआ था, उसको खत्म करने के बजाय फिर एक मर्तबा यहूदियों के पंजे वहां पर गाड़ दिए गए। और 14 मई 1948 में आप देखते हैं कि फलस्तीन में बाजाबता स्टेट ऑफ इसराइल कायम हो गया, जबकि कोई जो है स्टेट ऑफ इसराइल कायम होने की वहां पर गुंजाइश नहीं थी, क्योंकि वहां वो उनका वतन नहीं था, उन्होंने उस मुल्क को फतेह नहीं किया था, उनको आबाद वहां पर रहने की उनको इजाजत दी गई थी, लेकिन उन्होंने अपना एक स्टेट बना लिया। और 1948 से आप देखते हैं कि कोई साल और कोई साल का कोई महीना ऐसा नहीं है कि फलस्तीनियों पर कोई ना कोई हमला ना किया जाता हो, कभी ना कभी उनको परेशान न किया जा सकता है। चुनाचे 1948 से जो खुली, यानी आप ये कह सकते जारहियत है, जो खुली जो वहां पर जो दहशत गर्दी है वो हम देख रहे हैं। और इस दहशत गर्दी के खिलाफ में, इस टेररिज्म के खिलाफ में दुनिया का जो मशहूर, आप जानते हैं कि इंटरनेशनल फोरम है, जिसको आप यूएनओ कहते हैं, यूनाइटेड नेशंस के अंदर मोर देन 100 वहां पर रेजोल्यूशंस मंजूर किए गए और उसमें ये कहा गया कि इसराइल इज वायलेटिंग द ह्यूमन राइट्स, कि वो इसराइल जो है ना इंसानी हुकूक को पामाल कर रहा है और गैर जरूरी तौर पर वहां पर जो है ना मसाइल को खड़े कर रहा है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि उन सारे रेजोल्यूशंस को पास तो किया गया, लेकिन उन रेजोल्यूशंस को इंप्लीमेंट करने की आज तक जो है उन्होंने जरूरत महसूस नहीं की। आप जानते हैं कि दुनिया के 5 बड़े जो सुपर पावर हैं, जिनको वीटो पावर का इख्तियार हासिल है, अगर वो चाहते तो लाजमी तौर पर इसराइल की इस दहशतगर्दी को रोक सकते थे, वहां पर जो कुछ ह्यूमन राइट्स को कि जो पामाली हो रही है उसको रोका जा सकता था। लेकिन आप जानते हैं कि ये सारी ताकतें उनका साथ दे रही है, जिसके नतीजे में इस वक्त हालत इतनी खतरनाक हो गई है कि खुद फलस्तीनियों के लिए अपनी सरजमीन में रहना नामुमकिन हो गया है। जिस इलाके से खबरें आ रही है, आप जानते हैं कि वो एक तारीखी इलाका है, वहां पर मुसलमान तकरीबन 800 साल से आबाद है, वहां एक बुजुर्ग थे शेख हुसामुद्दीन सलाहुद्दीन अयूबी, तो उनकी वहां पर बाजाबता मजार है और उनके चाहने वाले हैं और मुसलमानों की छोटी सी आबादी वहां पर पाई जाती है। अब जो गुज़िश्ता जुमा से
जो दहशतगर्दी की कार्रवाई हो रही है उस इलाके से मुसलमानों को फलस्तीनियों को खत्म करने के लिए ये साजिश रचाई गई है। और खबरें जो आ रही है उससे ऐसा महसूस होता है कि ये इलाका वहां पर इसराइल ने अपना कब्जा कर लिया है और वहां के मुसलमान इस वक्त दहशत और खौफ के आलम में जी रहे हैं। ये सूरत हाल वो पूरी दुनिया देख रही है, लेकिन मैं ये कहना चाहता हूं कि पूरी दुनिया का जमीर ऐसा महसूस होता है कि मर चुका है, या फिर वो लोग अपने तौर पर कोई जो है इकदाम करने के लिए तैयार नहीं है, जबकि हम इस बात से बखूबी वाकिफ हैं कि इसराइल का क्याम खुद एक लिहाज से बिल्कुल नाजायज है, बिल्कुल गलत है, क्योंकि वो जमीन पूरी की पूरी फलस्तीनियों की थी। हमारे मुल्क के मशहूर कायद महात्मा गांधी ने एक जमाने में कहा था कि फ्रांस जिस तरीके से फ्रांसीसियों का है, जर्मनी जिस तरीके से जर्मनियों का है, अमेरिका जिस तरीके से अमरीकियों का है, इसी तरीके से फलस्तीन फलस्तीनियों का है। ये बात आज से उन्होंने तकरीबन 70 साल पहले ये बात कही थी, जिससे ये मालूम होता है कि पहले की जो हमारे लीडर्स थे वो हकीकत बयानी से काम लेते थे, लेकिन आज के जो लीडर्स हैं, आज के जो हुक्मरान हैं, वो खामोश तमाशाई बनकर देख रहे हैं कि किस तरीके का जुल्म और बर्बरियत करवा वहां पर अख्तियार किया जा रहा है। तो यह इसी सूरत हाल के अंदर आखिर मुसलमानों को, उम्मत को क्या रोल अदा करना चाहिए इस मामले में? सबसे पहली बात मैं जो आपके सामने रखना चाहता हूं वो बात यह है कि मुसलमान, हर मुसलमान बच्चे को फलस्तीन के ताल्लुक से, मस्जिद अक्सा के ताल्लुक से पूरी मालूमात देनी चाहिए। कुरान मजीद की आयत जो मैंने आपके सामने, उसका एक टुकड़ा आपके सामने रखा है, 15वें पारे की पहली आयत, जिसके अंदर अल्लाह ताला फरमाता है कि पाक है वो रब जो रात के हिस्से में अपने बंदे को मस्जिद हराम से मस्जिद अक्सा तक ले गया ताकि अपनी निशानियां उसे दिखा सके। आप जानते हैं कि रमजान का मुबारक महीना चल रहा है और रमजान के इस महीने के अंदर जो कुरान नाजिल हुआ और कुरान के अंदर जब मस्जिद यानी क़िबले अव्वल का तस्करा कर दिया गया है और फिर सीरत की किताबों में बता दिया गया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सफर मेराज जो है ना क़िबले अव्वल से शुरू होता है, तो आप समझ सकते हैं कि इस मुकाम की कितनी बड़ी अजमत है और इसकी मुकाम की हुरमत को बाकी रखना मुसलमानों की कितनी बड़ी जिम्मेदारी है। और अगर मुसलमान इसे सिर्फ एक सियासी मसला समझते हैं, इसे सिर्फ फलस्तीनियों का मसला समझते हैं या इसे सिर्फ अरबों का मसला समझते हैं, तो ये इनकी बहुत बड़ी भूल है। इसको खत्म करने की जरूरत है। ये मसला दरअसल हमारी अपनी आइडेंटिटी का मसला है, ये मसला हमारे अपने ईमान की अलामत का मसला है। अगर मुसलमान मस्जिद अक्सा के मामले में खामोशी अख्तियार कर लेते हैं और ये समझते हैं कि फलस्तीनी जिस अंदाज में भी लड़ रहे हैं उनको जो है सो लड़ना चाहिए और मस्जिद अक्सा को बचाए रखना चाहिए, तो वो लोग तो जो कोशिशें कर रहे हैं यकीनन काबिल कद्र कोशिशें हैं, उनके जज्बे शहादत को, उनके इस जज्बे अजीमत को हम सलाम करते हैं। लेकिन बहैसियत उम्मत के अफराद के हम पर जो जिम्मेदारी आयद होती है वो मुख्तलिफ नौइयतों की है। हिंदुस्तान में हम हैं, लाजमी चीज है कि हम यहाँ से फलस्तीन को जाकर लड़ नहीं सकते, हम यहाँ पर कोई ऐसे मुजाहरे करेंगे फलस्तीनियों के हक में तो वो भी कोई ज्यादा हमारे लिए फायदेमंद नहीं हो सकते हैं। लेकिन जो मुस्लिम हुक्मरान है, जिनके पास ताकत है और जिनके पास कुव्वत है और जिनके पास पूरे रिसोर्सेस हैं और जो इंटरनेशनल फोरम के अंदर जिनकी आवाज को सुना जाता है, आखिर वो लोग क्या रोल अदा कर रहे हैं? आप देख रहे हैं कि जुमा से लेकर आज पीर तक जो कुछ वाकयात मस्जिद अक्सा में दहशतगर्दी के हुए हैं, जो हमले हुए हैं, इस पर 2-4 ममालिक, मुस्लिम ममालिक ने अपना सख्त रद्दअमल दिया है, बकिया सारे ममालिक खामोश तमाशाई बने बैठे हैं। तो हमको चाहिए कि हम मुस्लिम ममालिक को के अंदर शऊर को बेदार करें, उनकी ईमानी हरारत को जगाने की कोशिश करें और उनको बताने की कोशिश करें कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि सारे मुसलमान एक जिस्म के मानिंद है और अगर जिस्म के एक हिस्से को तकलीफ पहुंचती है तो पूरा जिस्म उस तकलीफ को महसूस करता है। ये चीज दरअसल लोगों के अंदर लाने की जरूरत है। और मैं समझता हूं कि अगर इस्लामिक जो 57 कंट्रीज हैं, अगर वो कोई जो है ना एक अटल मौकफ इख्तियार कर लेते हैं, तो लाजमी चीज है कि इसराइल की जो दहशतगर्दी है और उसका जो टेररिज्म है, उस टेररिज्म को जो है ना खत्म किया जा सकता है। लेकिन हम जो है ना कोई ऐसा मौकफ इख्तियार करने में नाकाम हो गए। इसके अंदर कुछ पॉलिटिकल ऑब्लिगेशंस होते हैं, कुछ इंटरनेशनल प्रेशर हो सकता है और कोई दूसरी चीजें हो सकती है, लेकिन अगर इन सब चीजों से निकल कर हमारे मुस्लिम हुक्मरान इस जानिब अगर आ जाए और दुनिया को ये बावर कराए, कोशिश करें कि साहब 21st सेंचुरी के अंदर सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंस है वो ह्यूमन राइट्स की है,
अगर ह्यूमन राइट्स को आप उसका वायलेशन करते हैं, अगर ह्यूमन राइट्स के खिलाफ वर्जी आप करते हैं, तो लाजमी चीज है कि दुनिया की कोई ग्रोह भी आपका साथ नहीं दे सकता है। तो यहां पर जिस अंदाज में इंसानी हकूक की पामाली हो रही है उसको रोकने की जरूरत है, और उस मामले में मुस्लिम हुक्मरानों को मुख्तलिफ किस्म के काम कर सकते हैं। सबसे पहली बात तो यह है कि यूएनओ में जो रेजोल्यूशंस पास किए गए हैं उनको इंप्लीमेंट किया जाए, उन दबाव डाला जाए कि किसी भी तरीके से इसराइल को पाबंद किया जाए कि वो इस किस्म की हरकतों से बाज आ जाए। दूसरा तरीका ये हो सकता है इकोनॉमिक सैंक्शंस आयद किए जा सकते हैं। अगर आप ईरान पर इकोनॉमिक सैंक्शन आयद कर सकते हैं, आप अफगानिस्तान के अंदर जो है सो वहां पर कोई वाक्य के बाद पूरी इंसानी जिंदगी को तहस नहस कर सकते हैं, तो फिर इसराइल के अंदर आखिर क्या मजबूरी है कि इतना जुल्म होने के बावजूद भी कोई इकोनॉमिक सैंक्शन वहां पर नहीं हो रहा है। मुस्लिम हुक्मरानों को चाहिए और हम आम मुसलमानों को भी चाहिए कि हम इसराइली प्रोडक्ट्स का बायकॉट करें, जो भी प्रोडक्ट वहां पर आ रही है उसको बायकॉट करें। जब कभी भी कोई वाकया होता है तो हमारे उलमा की जानिब से, हमारे दीनी तंजीमों की जानिब से ये बात आती है और वक्ती तौर पर हम उसका बायकॉट करते हैं, लेकिन बाद में फिर उसका इस्तेमाल करने लगते हैं। तो परमानेंटली हम उस बाउंड के बायकॉट को, यानी उनके प्रोडक्ट्स का बायकॉट करें, क्योंकि किसी भी यानी ग्रोह को अगर शिकस्त देना है तो लाजमी चीज है कि उसकी इकोनॉमी को कमजोर कर दिया जाए। अगर आप इकोनॉमी को कमजोर कर देंगे तो लाजमी चीज है कि वो मुल्क अपनी जो है ना इस किस्म की जो है ना टेररिस्ट एक्टिविटी से बाज आ जाएगा। फिर उसी तरीके से हमारे लिए ये जरूरत पड़ती है कि सारे आलम इस्लाम के अंदर इस बात को उजागर करने की जरूरत है कि ये जो भी तनाजा इस वक्त चल रहा है और जो भी इस किस्म का इस वक्त वहां पर जो सूरत हाल पैदा हुई है, ये सूरत हाल के अंदर इसराइल एक तरफा तौर पर जो है सो मुजरिम है। आज दुनिया ये कह रही है कि भाई मेज पर बैठकर बात की जाए और जैसे कुछ हिस्सा इनको दे दिया जाए, कुछ हिस्सा इनको दे दिया जाए और एक दूसरे के मामलात मदाखलत नहीं करे। ये सारी चीजें हो चुकी हैं, कितने जो है ना एग्रीमेंट्स हो चुके हैं। वक्त नहीं है कि मैं उन सारे एग्रीमेंट्स को आपकी तफसील में रखूं, और कितने ऐसे वाकयात हुए हैं कि जिसके अंदर इन्होंने घुसकर वहां पर हमला किया और फलस्तीन की जमीनों पर उन्होंने कब्जा कर लिया, चाहे वो गोलन हाइट्स का मामला हो या फिर उसके बाद के उसके बाद की जो जंगें हो, फिर उसके बाद अनवर सादात के दौर में कैंप डेविड का जो एग्रीमेंट हुआ उसकी भी उन्होंने कोई परवाह नहीं की, और फिर उसके बाद अमेरिका ने कई मरतबा कोशिशें की कि वहां पर जो है अमन को कायम किया जाए, लेकिन वो भी उसमें नाकाम हो गया। क्यों? कि इसराइल ये समझता है कि अमेरिका हो कि इंग्लैंड या फिर आपके दीगर ममालिक हो, वो बहरहाल हमारी जो है ना पुष्ट पर सवार है, वो हमारे हर काम की तायद करेंगे। इसी का नतीजा है कि एक छोटा सा मुल्क पूरी दुनिया के अमन को तबाह बर्बाद करने में लगा हुआ है। आज के वक्त हमारी जरूरत इस बात की है कि इस रमजान के मुबारक महीने के अंदर जिस तरीके से उसकी खुली दहशतगर्दी हमारे सामने आई है, उस दहशतगर्दी का खात्मा करने के लिए एक तरफ तो हम पब्लिक जो है सो अवेयरनेस लाएं, हमारे अपने मुल्क के अंदर खासतौर पर मीडिया में इस बात को पेश किया जाए कि इसराइल की जो दहशतगर्दी हो रही है, इसराइल जिस अंदाज में जो है ना फलस्तीनियों को जो है सो परेशान कर रहा है, वो दरअसल यानी वो नाइंसाफी कर रहा है, वो जो है सो बददियानती से काम रहा है, ये बात दुनिया के सामने लाने की कोशिश करनी चाहिए और आम मुसलमानों को मस्जिद अक्सा की अजमत और उसकी बुजुर्गी से वाकिफ करवाने की जरूरत है। और आखिरी बात मैं ये कहना चाहता हूँ कि अगर कोई ये इल्जाम लगाता है कि मुसलमान किसी की माबदों पर कब्जा करते हैं, किसी की रिलीजियस प्लेसेस पर हमला कर लेते हैं और उसको अपने कब्जे में लेते हैं, खाली मस्जिद अक्सा का अगर आप देखेंगे तो आपको मालूम होना चाहिए हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने जब उसको फतह किया था तो किस तरीके से उन्होंने उसके जो है सो अजमत को बाकी रखा, तारीख में उसकी तफसीलात मौजूद है। फिर उसी तरीके से सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने जब फलस्तीन को फतेह किया तो उन्होंने किस तरीके से वहां पर जो है ना दीगर लोगों के मजाहिब के यानी उनके जज्बात का जो है सो ख्याल रखा। तो मुसलमानों ने कभी भी बैतुल मकदस के हुरमत को और उसकी पाकिजगी को कभी खत्म करने की कोशिश नहीं की। ये इसराइल है जो हमेशा उसकी बेहुरमती करता रहा और फलस्तीनियों के साथ जुल्म और बर्बरियत करवाई अख्तियार करता रहा। लिहाजा अब जो कुछ वाकयात हुए हैं, ये वाकयात ऐसा महसूस होता है कि अब रुकने वाले नहीं है, ये सिलसिला चलने वाला है। ऐसे वक्त इंटरनेशनल लेवल पर पूरी उम्मत को जगाने की जरूरत है, उनके अंदर शऊर बेदार करने की जरूरत है और उनको बताने की जरूरत है कि मस्जिद अक्सा की बाजियाबी उम्मत की एक दीनी फरीजा है और मुसलमान जो है ना फलस्तीनियों पर होने वाले जुल्म को और उनकी बर्बरियत को खामोश तमाशाई बनकर नहीं देख सकते हैं। इस जुल्म को रोकना चाहिए, इस इंसानी हकूक की पामाली को रोकना चाहिए ताकि दुनिया में अमन कायम हो सके और दुनिया में जो है ना इंसाफ बरकरार रह सके। हमको उम्मीद है
कि जो कुछ भी वाकयात हुए हैं इसका पूरी उम्मत और खास तौर पर मुस्लिम हुक्मरान नोट लेंगे, और हिंदुस्तान की मुस्लिम जमातें इस पर एहतजाज कर रही है, और ये एहतजाज को मजीद कारगर बनाया जाए और यहाँ के काउंसलेट और यहाँ के जितने जिम्मेदार हैं उन तक हम रिप्रेजेंटेशन करें और ये बताएं कि अगर हिंदुस्तान जो अमन पसंद मुल्क है, हिंदुस्तान जो तीसरी दुनिया का अहम तरीन रुकन ऑनलाइन मूवमेंट का एक सरबरा कहलाता है, वो अपने जो है ना असर रसूख को इस्तेमाल करे और वहां पर होने वाली इस जारहियत को और इस बर्बरियत को रोकने की कोशिश करे। तो मैं समझता हूँ मसले फलस्तीन तो हल नहीं होगा, लेकिन फिलवक्त जो इंसानी हकूक की जो पामाली हो रही है उसको पर रोक लग सकती है। वरना आप जानते हैं हम रमजान के अंदर तो फिर भी बड़े इत्मीनान के साथ इफ्तार कर रहे हैं, सहर कर रहे हैं और दूसरी अपनी जरूरतों की तकमील कर रहे हैं, लेकिन फलस्तीनी भूखे प्यासे रोजे की हालत में वहां पर इन दरिंदों से मुकाबला कर रहे हैं, इस इसराइली फौज से और पुलिस से मुकाबला कर रहे हैं। और गाजा में आप जानते हैं कि 15 लाख की आबादी को एक खुली जेल में तब्दील करके रख दिया गया है, उनको कोई जो है सो आप जानते हैं कि जिंदगी की बुनियादी जरूरतें भी वो अपनी पूरी नहीं कर सक रहे हैं। आखिर ये कैसा जुल्म है और कैसी नाइंसाफी दुनिया उनके साथ बरत रही है, ये सारी चीजें दुनिया के सामने लाने की जरूरत है। इसके लिए बहरहाल हम मीडिया से रुजू हो सकते हैं। अब मीडिया बहरहाल जो भी रोल अदा कर रहा है उसका बड़ा नेगेटिव रोल है इस मामले में, उसको पॉजिटिव रोल में बदलने के लिए उसको हकायक को समझने की जरूरत है, इंसानी जमीर को जगाने की जरूरत है। ये चंद बातें मैंने आज के हालात के तनाजुर में आपके सामने रखने की कोशिश की है, क्योंकि रमजान का मुबारक महीना चल रहा है और इस मुबारक महीने के अंदर मस्जिद अक्सा का पर हमला होता है, और अगर हम खामोश रहते हैं तो मैं समझता हूं कि हम ईमान के तकाजों की तकमील नहीं कर रहे हैं। हम तो जो कुछ होता है एहतजाज हम बुलंद कर रहे हैं, और आज का उन्वान हमारे जिम्मेदारान ने शायद इसीलिए रखा ताकि ये छोटी सी आवाज, ये छोटी सी गैदरिंग कुछ असर कर सके और हमारा मैसेज उन लोगों तक पहुंच सके जो मस्जिद अक्सा की बाजियाबी के लिए अपने अंदर दिल में जज्बा रखते हैं। हम अपनी दुआओं में मस्जिद अक्सा की बाजियाबी के लिए दुआ करें, उन मुजाहिदीन के हक में दुआ करें जो अपनी कुर्बानियों का एक लामुतनाही सिलसिला शुरू करे हैं। मैं अपनी गुफ्तगू को इसी शेर पर खत्म करता हूँ कि दौरे हयात आएगा खातिल खजा के बाद। جزاك الله خيرا واخر الدعوانا ان الحمد لله رب العالمين